हायर स्मार्ट किचन में आज बन रहे हैं क्रिस्पी रोल्स जो कि तैयार होंगे विद हायर एयर फ्रायर माइक्रोवेव ओवन। क्रिस्पी रोल बनाने के लिए सबसे पहले रोल पट्टी पर कॉर्नफ्लोर अप्लाई कर दें, फिर वेजिटेबल फिलिंग ऐड करके वीडियो में बताए गए तरीके के हिसाब से फोल्ड कर लें। सेम फोल्डिंग टेक्निक को यूज़ करते हुए एक और रोल बना लें और चिकन फिलिंग ऐड करके फोल्ड कर दें। अब पैन को ऑयल से ग्रीस कर लें और फिर बनाए गए रोल इसके अंदर ऐड कर दें और ऑयल से ब्रश कर दें। अब पैन को माइक्रोवेव ओवन के अंदर रख दें। कॉम्बी बटन की मदद से C4 का मोड सेलेक्ट कर लें और 22 मिनट्स का टाइमर सेट कर दें। याद रहे कि हायर एयर फ्रायर माइक्रोवेव ओवन सिर्फ एक ही यूनिट इस्तेमाल करता है 22 मिनट में। अब 22 मिनट्स कंप्लीट होते ही डिश को माइक्रोवेव ओवन से बाहर निकाल लें और तैयार हैं क्रिस्पी गर्मा गर्म रोल with higher air fryer microwave oven।